हाँ तो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। जैसा कि हमने पिछले वीडियो में देखा था, हम राजस्थान हाई कोर्ट कंप्यूटर एफिशिएंसी टेस्ट के बारे में बात कर रहे थे। और आपको ये अगर मेरा वीडियो पसंद आता है तो कृपया इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। ठीक है, तो मैं अपना वीडियो वहीं से चालू कर रहा हूँ जहां से मैंने अपना पुराना वीडियो एंड किया था। मैं अपना फॉन्ट साइज बता रहा था कि फॉन्ट साइज कैसे चेंज करते हैं। हाँ, तो मैंने आपको बताया था कि ये फॉन्ट साइज जो है, ये यहाँ से अपन 72 तक कर सकते हैं। और अगर इससे ज्यादा अपन को चाहिए तो अपन यहाँ से भी कर सकते हैं। अब मैं इसके बारे में अभी बताऊंगा। यहाँ 72 तक है। ठीक है, और ये देखिए 8, 9, 10, 11, 12। अब आपके पास क्वेश्चन आ सकता है कि आप फॉन्ट साइज 15 कीजिए। अब अपन यहाँ ढूंढने लग जाएंगे कि 15 फॉन्ट साइज तो है ही नहीं इसमें कहीं। आप सीधा यहाँ पर 15 फॉन्ट साइज टाइप कर दीजिए, एंटर करिए, ये 15 का फॉन्ट हो चुका है। आपको अगर यहाँ 21 टाइप करना है, जो यहाँ आप टाइप करेंगे वो फॉन्ट साइज हो जाएगा। मैंने आपको बताया था कि इसका फॉन्ट साइज लगभग 1638, इसका एग्जैक्ट फिगर है 1638। अब मैं 1639 टाइप करता हूँ तो ये देखिए 1601 से लगाकर जो 1638 तक ये जा सकता है। हालांकि ये अपने काम की चीज नहीं है, फिर मैं आपको बता रहा हूँ। अब अब इसके पास ये देखिए, ये है ग्रो फॉन्ट और ये है श्रिंक फॉन्ट। अब ग्रो फॉन्ट में क्या होता है, खाली ये अपना साइज बढ़ा देता है, 22, 24, 26, 28, 36, 48, 72। अब इसके बाद ये 10, 10, 10, 10 का गैप, 90, 100, 110, 120, इस तरह से गैप देता चला जाता है। अब ये श्रिंक फोन में हम करेंगे तो वही, ये मतलब डायरेक्टली अगर अपन को साइज बढ़ाना है तो यहाँ से भी बढ़ा सकते हैं। ये ग्रो फॉन्ट और ये श्रिंक फॉन्ट का फंक्शन है। ठीक है, अब अपन आते हैं ये स्ट्राइक थ्रो। ये हमारा है सुपर स्क्रिप्ट, ये सॉरी, ये सब स्क्रिप्ट, ये सुपर स्क्रिप्ट, और ये है चेंज केस। तो ये जो है स्ट्राइक थ्रू, डबल स्ट्राइक थ्रू, सुपर स्क्रिप्ट, डबल स्क्रिप्ट, ये यहाँ पर भी है ये ऑप्शंस, और हमको ये फोन में यहाँ पर इफेक्ट्स में भी ये ऑप्शंस मिलेंगे। ठीक है, इफेक्ट्स में और भी ऑप्शंस है इसके अलावा, उनके बारे में भी मैं अभी आपको बताऊंगा। तो पहले तो आपको ये स्ट्राइक थ्रो में बता देता हूँ। स्ट्राइक थ्रो क्या है? स्ट्राइक थ्रो है, जैसे मैं ये देखिए, ये अगर किसी भी वर्ड को या किसी भी लाइन को या किसी भी पैराग्राफ को या जो भी सेलेक्टेड जो एरिया है उसको ये बीच में से एक लाइन करके काट देता है। ये होता है स्ट्राइक थ्रो फंक्शन। इसके बाद अब हम देखेंगे सुपर स्क्रिप्ट, सब स्क्रिप्ट देखना है हमको। तो यहाँ पर अब हमें मान लीजिए हमें लिखना है H2SO4, जो अगर आप साइंस के स्टूडेंट है तो आप जानते होंगे H2SO4, जो कि सल्फ्यूरिक एसिड का सूत्र है। शायद मैं ज्यादा जानता नहीं हूँ उस बारे में। तो H, अब उसमें 2 जो है वो नीचे आता है, तो उसके लिए क्या करेंगे, हम यहाँ सबस्क्रिप्ट सेलेक्ट करेंगे और यहाँ लिखेंगे 2। और फिर उसके बाद अब देखिए, अब 2 लिखने के बाद आपको ये सबस्क्रिप्ट हटाना पड़ेगा। तो SO, फिर आपको 4 भी नीचे आता है, तो यहाँ पर अपन 4, ये इस तरह से अपन लिख सकते हैं। ये सबस्क्रिप्ट का काम। अब सुपर स्क्रिप्ट का क्या काम है आप देख सकते हैं। हमें लिखना है 2 की पावर 4 या 2 की पावर 5, या तो हम उसे इस अभी नहीं, पहले हम 2 की पावर 4 लिखना है अपन को, तो 2 की पावर, अब ये यहाँ सुपर स्क्रिप्ट सेलेक्ट कीजिए 4। इसी तरह से जो भी अपन को, अब इसके बाद अगर अपन को कुछ टाइप करना है जो नॉर्मल टाइप होगा, तो उसके लिए हमें इसको हटाना होगा पहले। उसके बाद नॉर्मल अपन जो भी टाइप करना है वो टाइप कर सकते हैं। ठीक है, अब हमारा आता है चेंज केस। अब चेंज केस के लिए अपन इस पैराग्राफ को सिलेक्ट करते हैं। अब चेंज केस करना है हमें, तो सबसे पहले सेंटेंस केस, इसके लिए हम पहले इस पूरे पैराग्राफ को सिलेक्ट करते हैं। सेंटेंस केस के लिए सबसे पहले हम सेंटेंस केस देखते हैं। सेंटेंस केस में क्या होता है, वैसे तो ये जो है वो पहले से ही सेंटेंस केस में है ये थिंग, तो इसके लिए पहले मैं इसको लोअर केस में कर देता हूँ। अब देखिए ये जो है ना, सारे जो है वो स्मॉल लेटर में चेंज हो चुके हैं। इसके सारे लेटर स्मॉल लेटर में चेंज हो चुके हैं। ये किस फंक्शन का काम है?
ये लोअर केस का। अब अगर मैं सेंटेंस केस लगाता हूँ, ठीक है, तो देखिए सेंटेंस केस में ये देखिए वाई का, वाई को आप ध्यान दीजिए, ये देखिए मैं वापस लोअर केस में आपको ये वाई जो है ये स्मॉल है। सेंटेंस केस में क्या है, सेंटेंस का पहला अक्षर जहां पर भी चालू हो रहा है, ये देखिए वो जो है, वो ये देखिए वो कैपिटल लेटर में हो जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद लोअर केस सेंटेंस केस आपको समझ में आ गया। अब अपर अपर केस में चलते हैं। अपर केस में ये सारे जो लेटर है उनको कैपिटल कर देगा, ये अपर केस हो गया आपका। अब इसके बाद अपर केस भी हो गया। अब कैपिटलाइज ईच वर्ड। अब ये देखिए ये क्या करता है कि ईच वर्ड के फर्स्ट लेटर को कैपिटल लेटर में कन्वर्ट कर देता है। तो ये कैपिटलाइज ईच वर्ड का काम है। अब ये जो है टॉगल केस, टॉगल केस क्या है, जो वर्ड अभी स्मॉल है उन्हें तो वो कैपिटल में कर देगा, और जो कैपिटल में है उन्हें वो स्मॉल लेटर में कन्वर्ट कर देगा। ये देखिए ये पहले कैपिटल में था, ये स्मॉल में हो गया, ये पहले स्मॉल में थे, ये कैपिटल में हो गए, ठीक है। तो हम पहले इसके बेसिक्स पे आ जाते हैं। अब ये जो पार्ट है ये लगभग खत्म हो चुका। अब मैं इसमें फॉन्ट में जाके आपको कुछ स्पेशल चीज, अब स्ट्राइक थ्रो के साथ हमें डबल स्ट्राइक थ्रो, ये क्वेश्चन बन सकता है हाई कोर्ट एलडीसी एफिशिएंसी में। डबल स्ट्राइक थ्रो, डबल स्ट्राइक थ्रो में क्या होता है कि पहले अपन इसको सेलेक्ट कर लेंगे एरिया को, इसके बाद यहाँ पर डबल स्ट्राइक थ्रो पे क्लिक करेंगे तो ये क्या करता है, ये डबल लाइन से काट देता है। सिंगल स्ट्राइक थ्रो तो आपको यहाँ सीधा सीधा मिल जाएगा, लेकिन ये डबल स्ट्राइक थ्रो जो है वो आपको नहीं मिलेगा, इसलिए ये क्वेश्चन बनने लायक है। सुपर स्क्रिप्ट सब स्क्रिप्ट मैंने आपको ये बाद में पहले ही बता चुका हूँ मैं, और ये स्ट्राइक थ्रो भी मैंने आपको अभी बता दिया है। ये रहे ये दोनों फंक्शन। अब आपको मैं इन वाले फंक्शंस के बारे में बताऊंगा। ये जो है ये तो आपको बताइए, ये फॉन्ट स्टाइल के बारे में अभी मैं बता दूंगा पहले, लेकिन मैं इन फंक्शन के बारे में आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले ये शेडो के बारे, पहले इसको हटा देते हैं अपन। तो ये तो हो गया। अब इसमें सबसे पहले शेडो के बारे में, शेडो के देखिए आप यहाँ पर भी आपको कुछ चेंजेस मालूम चल जाएंगे। इस शेडो में शायद आपको अगर दिखे ना, थोड़ा सा मैं उसको बड़ा कर देता हूँ फॉन्ट साइज, ताकि आपको नजर आएगा, ठीक है। अब मैं इसको शेडो कर रहा हूँ। शेडो में इसके पीछे हल्की सी परछाई आ जाती है, बस ये देखिए इनको और इनको देखिए, इसके पीछे एक हल्की सी परछाई है, वो शायद इतना आसानी से मालूम न चले। अब मैं इसके बाद इसमें शेडो के बाद आपको मैं फंक्शन बताता हूँ आउटलाइन का। आउटलाइन में ये देखिए, ये तो इजीली आपको मालूम चल रहा है, ये आउटलाइन हो गया। अब मतलब जो खाली ये आउटलाइन में बाहर बाहर वाली लाइनिंग, अंदर वाइट, ठीक है। आउटलाइन समझ गए होंगे आप। अब एम्ब्रोज, एम्ब्रोज का कुछ इस तरह का है आउटलाइन, और एम्ब्रोज ये कुछ इस तरह का है। ये देखिए ये कुछ इस तरह की स्टाइल है एम्ब्रोज की। ये आपको डायरेक्टली देगा कि स्टाइल इफेक्ट जो है एम्ब्रोज के लिए आउटलाइन करिए, शेडो करिए। एनग्रेव में भी लगभग एम्ब्रोज जैसी है, कुछ हल्का फुल्का सा चेंज है। और इसके अलावा अभी अपन ये भी हटा देते हैं, नॉर्मल स्टाइल पे आ जाते हैं। अब इस स्मॉल कैप्स, स्मॉल कैप्स में क्या करता है, ये करता सारे कैपिटल लेटर में है, लेकिन स्मॉल कैप्स ऑल कैप्स में हल्का सा फर्क है। एक मिनट, ये आप देख लीजिए, पहले मैं अपना टाइम देख लेता हूँ, मेरे पास 1 मिनट और है, मैं आपको बता देता हूँ। स्मॉल कैप्स में ये देखिए, ये स्मॉल कैप्स में भी सारे लेटर कैपिटल में करें, और ऑल कैप्स में भी कैपिटल में करता है, लेकिन ऑल कैप्स में थोड़े से बड़े हो जाते हैं वर्ड, ये देखिए ऑल कैप्स में बड़े हो गए। स्मॉल कैप्स में भी करेगा कैपिटल में ही, लेकिन थोड़े से छोटे साइज में, और ऑल कैप्स में थोड़े से बड़े साइज में। अब मैं आपको ये हिडन वाला जो है वो अगले उसमें बताऊंगा, क्योंकि मेरा जो टाइम है वो अब होने वाला है, मेरे पास केवल 29 सेकंड में, और इतनी देर में मैं आपको हिडन वाला जो है वो अभी बता नहीं सकता हूँ। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो कृपया इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। धन्यवाद।